लड़कों को बस ये 3 गिफ्ट दे दो, फिर देखो वो कितने खुश हो जाते हैं। पहला गिफ्ट, मुश्किल समय में छोड़कर मत जाना, उसका साथ रहना ही सबसे कीमती गिफ्ट है। दूसरी गिफ्ट, उनकी इज्जत सबके सामने करना, ये उनके लिए सबसे बड़ी गिफ्ट होती है। तीसरी गिफ्ट, उन पर भरोसा करना, विश्वास से बड़ा कोई गिफ्ट नहीं होता। मैं आम का पत्ता हूँ, मैं शुभता का संकेत हूँ, द्वार पर रहकर नकारात्मकता रोकता हूँ। मैं कुश घास हूँ, मैं पितरों की शांति का माध्यम हूँ, पूजा में सुख संतुलन देता हूँ। मैं हर सिंगार हूँ, मेरी खुशबू मन को शांत करती है, घर में पवित्रता और सकारात्मकता भरती है। मैं अशोक का वृक्ष हूँ, मैं आनंद और शुभता लाता हूँ, मेरे पास दुख ठहर नहीं पाता। मैं सोना हूँ, मैं सूर्य का प्रतीक हूँ, जिसके पास मैं हूँ उसके पास ताकत है, लेकिन मैं घर का तापमान भी बढ़ा देता हूँ। शांत हो जाओ, मैं चांदी हूँ, चंद्रमा का रूप, तुम ताकत हो तो मैं शांति हूँ, मेरे बिना धन टिकता नहीं। जब सूर्य और चंद्र साथ मिलते हैं तभी घर में पैसा भी टिकता है और सुकून भी। अपनी तिजोरी में सोने के साथ चांदी का सिक्का जरूर रखें। धन और शांति के लिए कमेंट में जय महालक्ष्मी लिखें। मैं तांबे का लोटा हूँ, रात को मुझ में जल भरकर सिरहाने रखने से चंद्र दोष कम होता है और घर में सुख समृद्धि आती है। ये उपाय घर की नकारात्मक ऊर्जा को भी समाप्त करता है। सूर्य देव को तांबे के लोटे में जल, सिंदूर और चावल मिलाकर अर्पित करने से घर के कलह दूर होते हैं। रात भर तांबे के लोटे में जल भरकर उसमें थोड़ा सिंदूर मिलाएं और सुबह वह जल तुलसी के पौधे में अर्पित करें। इससे रुके हुए कार्य बनने लगते हैं। घर के उत्तर पूर्व ईशान कोने में तांबे का लोटा रखना भी वास्तु दोष कम करने के लिए शुभ माना जाता है। संभल कर भक्त, मेरे दोनों पलड़ों में सिर्फ गंगा जल नहीं है, एक तरफ तुम्हारे पाप है और दूसरी तरफ पुण्य। अगर मेरा संतुलन बिगड़ा तो तुम्हारे घर की शांति डगमगा जाएगी। खबरदार, मुझे जमीन पर मत रखना, मैं ब्रह्मांड की ऊर्जा हूँ, अगर मैं धरती से छू गई तो सारी शक्ति जमीन तू सोख लेगी। तुम्हारा संकल्प खंडित हो जाएगा और यात्रा व्यर्थ है। शाबाश, तूने संतुलन बनाए रखा। जैसे ही ये जल मुझे छूता है, मैं तेरे जीवन के सारे असंतुलन और दुख को पी जाता हूँ, अब तू मुक्त है। कांवड़ को कभी जमीन पर न रखें, स्टैंड पर टांगे। शिव कृपा के लिए कमेंट्स में हर हर महादेव लिखें।